अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप कश्मीर क्राउन के लाइव प्लेटफॉर्म पे हमारे साथ जुड़ चुके हैं और हम इस वक्त आरो वैली में मौजूद हैं। आरो वैली पहलगाम का ताज माना जाता है और हम उसी आरो वैली में इस वक्त मौजूद हैं। आज एक गरीब का मकान टूट गया है। मेरे पीछे आप देख सकते हो कि एक छत कल बहुत तेज हवाओं की वजह से इस मकान का छत जो है वो पूरी तरह से तहस नहस हो चुका है। मैं आपको पूरी तरह से आपको अंदर से भी विजुअल्स दिखाऊंगा कि क्या कुछ हालात हैं इस मकान के, और साथ साथ यहाँ के जो लोग हैं, जो यहाँ के जी शऊर शहरी हैं, उनसे भी जानना चाहेंगे कि किस तरह से ये वाकया पेश आया और आपकी क्या गुजारिश है यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन से। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आरो वैली पहलगाम से अगर हम कंपेयर करेंगे तो आरो वैली में बहुत ज्यादा बर्फ पड़ती है और मौसमी सरमा सर पे है। इस वक्त 7 नवंबर होने को आया है और आज ये एपिसोड पेश आया है। आप बताइए कि क्या कुछ आपको लगता है कि किस तरह से ये वाकया पेश आया और आपकी क्या गुजारिश रहेगी यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन से। कल यानी 6 नवंबर को दिन के 1 बजे अचानक वो हवा तेज आया और ये गिर गया। इसका ये जो फर्स्ट फ्लोर है वो तबाह हो गया और इसका छत जो है वो भी तबाह हो गया। तो और जो ग्राउंड फ्लोर है इसका उसमें भी क्रैक्स आए, इसलिए मकान समझो ये टोटल लॉस है। तो उसके बाद पुलिस आया, पहलगाम SHO साहब आया और उन्होंने कहा ये फटाफट इससे जो निकालो ये बस्ती वस्ती, इसमें मत बैठो, ये अनसेफ है। तो हमने इनको निकाला। ये रात को फिर इधर उधर गए 1-2 घर में। तो अब इनका यही अपील है CO साहब से और SDM साहब से और DC साहब से, खासकर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से, कि इनको इमदाद किया जाए और ये मकान जो है नए सिरे से तामीर, इसका इजाज़त मिलना चाहिए। बिल्कुल। तो हम गांव वाले भी इसका करेंगे मदद, लेकिन जब CO साहब इजाज़त देंगे, ये मटेरियल जो इसका लॉस हुआ है, ईंट है, लकड़ियाँ है, टीन है, तो वो इजाज़त देने चाहिए तो हम इसको करेंगे। ये तकरीबन कितने बजे ये वाक़या पेश आया? कल 1 बजे खाने के लिए अंदर बैठा था तो ऊपर से हवा आ गया, अचानक हवा आ गया। पता नहीं ये क्या डिजास्टर था, किस तरह था बेचारे को। तो आपकी गुजारिश क्या रहेगी एटलास? हमारी गुजारिश है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से कि इनको ये इजाज़त दिया जाए और इनका जो इमदाद हो जाए कुछ। तो ये पोर फैमिली है। तो बिल्कुल हमारे साथ इस घर के जो रहने वाले हैं, इस घर की जो हमारी माँ है, इनसे जानना चाहेंगे। तो वन आज की कुछ पॉइंट्स आप ये वाक़ा पेश क्या तुहस गुजारिश? रात बजे 1 बजे अंदर कन तर फिक्रे वाव कत पे आव तो यह कत गिरो। मे हरद खानदार, मे कोर सह कैंसल। मे दोप नुस बल सर मे गो वनकन वन क्या कर। वन बह हमसाय सुन गयस बह रात तेल नबर कन। वन बह अपील करान ये वन कर तो मोन चार वनकन वन गन खुदा इंसाफ। बाकी मे जरूरत वन कहें, तम गन खुदा इंसाफस कुन। 7 बोस। मे कोड़ खानदरस वाचम। ये मे कोड़ ये वो पाने 5 बजे बड़ मे शुर। मगर वन क्या कर बह वनकन कोड़ गस बह। वंद इन वोल ये शीन पेन वोल बह क्या कर कोड़ गस बह वनकन। तुम वनु क्या कर बह वनकन? क्या तुम वेसन वन बह यही वेसन मे दीतन वनकन कह मरमत हिश दीतन मे कह करतन मे वनकन हेल्प हिव करतन। बाकी मे जरूरत मे करतन वनकन वुश्तन वुशुक तो वुश्तन वनकन। बह कोड़ गस वनकन ये पे शीन बह क्या कर वनकन? तुम वनु बह क्या कर वनकन? मे वनकन आयाल बह वनकन नबर कन वनकन क्या कर। दितुम हमसायो त गसन ब्रोट कुन बह क्या कर कोड़ गस बह वनकन। ये तुम वन बाकी। तो वन मे यह कत पॉइंट्स आव ये वाक़ा पेश, क्या तुहस गुजारिश? सारी लुक वन कि वाव काल वारिया तेज, ये छत गो डैमेज। तुम वन मे कि क्या तुहस गुजारिश एट लास्ट मेन गुजारिश एडमिनिस्ट्रेशन तम कर क्या हेल्प, ताकि बनाव यह सिद्ध हेको बसित। कोड़ बालियंग तम खानदरस वाचम, तम ये बेहन लायक कहें। वन एडमिनिस्ट्रेशन गुजारिश कि तम दिन क्या इमदाद रेड क्रॉस मज हेको ब्रोट पकित। कोड़ बालियंग तम हेकन पगह नख वलित। बे वंद इन वोल यह थोड़ा रिपेयरिंग कराव या क्या क्या कराव, ये आइटम सिद्ध। अत क्रॉस साइडन क्रॉस हेकन ये बिहत तो तुम वो पान हालात वनकन तुम आमने सामने। वन तुहस गुजारिश सन गुजारिश यह कि एडमिनिस्ट्रेशन तम वात यह कत, ताकि वातो कुछ मंजिलस। बाकी वसलाम। कर DC साहबस CO साहबस SDM कर वनकन मदद। यह गरीब गर इन कह सर 5 बच्चे मज अत दार करें क्या। रात नबर कन कह सहर गुड़ लागुन पगह पे शीन गन कोत
5 فٹ شیٖن پیٚوان گژھن کوٚت کُس دیکھ اندر اژنہٕ کانٛہہ رِشتہٕ دار چھُنہٕ سردی چھِ کَرٮ۪ن کیٛاہ یِمن چھُنہٕ کٕہٕنۍ سہارے چھُنہٕ یِمن کٔرۍزیٚو أسۍ چھِ منٛگان وٕنکیٚن ڈی سی صٲبس تہِ وَنان سی او صٲبس یا ایس ڈی ایمس اَسہِ کٔرِنۍ وٕنکیٚن یِمن کینٛہہ مدد أسۍ چھِ ییٚتٮ۪ن وٕنکیٚن آیہِ أسۍ ہمساے پگہہ یِمہوکھ نہٕ کٕہٕنۍ أسۍ بیٚہموکھ وٕنکیٚن اندو اندو مگر 4 دۄہ بعد آسہِ یِمن کٕہٕنۍ ییٚتھن یہِ چھُ بالکُل غریٖب گرٕ یِمن کٔرۍتن وٕنکیٚن مدد أسۍ چھِ أپیٖل کران وٕنکیٚن پوٗرٕ مکانس یِمن کٔرۍتن کینٛہہ مدد بیٚیہِ دیٖتن اِجازت کینٛہہ بناونس وۄنۍ یِمن أسۍ چھِ سی او صٲبس تہِ ونان وٕنکیٚن کٔرِو مدد رات جناب آو ییٚتٮ۪ن 1 بجے ہوا رِنگِش تہٕ یِم ٲسۍ یہِ ہسا یہِ أتھۍ منٛز یہِ چھُ غریٖب گرٕ اَسہِ تہٕ ہوا سۭتۍ آو یہِ مکان پتھر لاینہٕ وۄنۍ چھِ أسۍ ایجوکیشنس کران گُزٲرِش یِمن بِچارٮ۪ن گوٚژھ کینٛہہ اِمداد میلُن یہِ چھُ پسپان أمِس چھِ کورے یوت بِچٲرِس أمِس چھِ یہِ ہسا یہِ مٲنٛزِ اَتھٕ دٲرِتھ کورِ أمِس گوٚژھ اِمداد میلُن کُنہِ طریٖقہٕ أسۍ چھِ خاص کر سی او صٲبس کران أپیٖل سُہ چھُ سون مانان زانان أسۍ چھِ تٔمۍ سٕنٛدۍ سٮ۪ٹھاہ شُکر گُزار تہٕ وٕنکیٚن چھِ أسۍ ونان سی او صٲبس نظرِ ثٲنی کر یتھ غریٖب خانس پٮ۪ٹھ